तो गाइज आप लोगों का नेक्स्ट रैपिड नेम है डबल ट्रबल। अच्छा रैपिड है, पैडलिंग को फास्ट करना, कोई भी हल्ला मत करना, ठीक है। चलाइए डिमॉल, फॉरवर्ड गाइज फॉरवर्ड, एक साथ चलाइए पैडलिंग को फास्ट। चलाओ फॉरवर्ड, चलाओ फॉरवर्ड करो गाइस फॉरवर्ड। मैम नहीं मत बोलो, बार बार मत बोलो, कंफ्यूज जाते हो। चलने दो, चल जाएगा। स्टॉप।